हेलो भाई, मैं हूं अंकित। और ये देखो भाई प्लॉट था, इसमें क्या उगा दिया है। खैर इसकी बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं अपनी वरना की। इसमें मैंने क्या किया था, इसमें टायर डलवाए थे। तो टायर डलवाने के बाद एक काम और होता है, पहले सामान रख देता हूँ फिर बताता हूँ क्या काम होता है। तो वही गाड़ी में बैठ गए हैं, तो देखो मैं दिखाता हूँ यहाँ पे मैंने क्या दिखाया था लास्ट टाइम। ये देखो बाई 4 गेट 1 फ्री, रजिस्ट्रेशन नंबर ये, अलाइनमेंट डेट 29/7/23, किलोमीटर रेटिंग ये, ऑपरेटर ये फलाना डिगम का। तो इसमें क्या है, अगर ये चलनी थी 1500 किलोमीटर, तो ये इसमें लिखा हुआ है 51,591 किलोमीटर। तो यानी कि हमारी चल गई है 1000 किलोमीटर से ऊपर चल गई है। 591 मतलब कि 1000 नहीं चली भाई, 800 किलोमीटर चली है। 800 किलोमीटर मान लेते हैं। तो ये क्या था, 1 महीना या 1500 किलोमीटर तक होने चाहिए। उसके बाद आपकी अलाइनमेंट फ्री में करके देंगे, अलाइनमेंट बैलेंसिंग जो भी होती है तो वो करवा के लाते हैं। इसकी फ्री ऑफ कॉस्ट है, अभी तो करवा लेनी चाहिए, तो उसी को करवा के लाते हैं। पहले चलिए चलते हैं यहाँ से। तो भाई यहाँ पे आ गया अलाइनमेंट के लिए, अभी हो जाएगी, 1 महीना रहता फ्री। तो भाई अलाइनमेंट हो गया है और ये हवा करवा रहे हैं, लेफ़्ट साइड की लाइन आउट थी वो सही कर दिया इन्होंने। तो यहाँ से चलते हैं इसको, फिर बात करता हूँ बाद में बाहर निकाल के। तो भैया अलाइनमेंट करवा लिया मैंने, लेफ़्ट साइड की लाइन आउट बता रहा था, तो अब सही हो गया। ये देखो काटा पीटी कर दिया अभी यहाँ पे, मतलब कि अब आपकी दोबारा नहीं होगी फ्री। तो इसकी लेफ़्ट साइड में कोई दिक्कत थी, मैंने बताई हो आपको। तो अब चलते हैं यहाँ से एक बार। तो भाई हम घर पे आ गए हैं, इसको बंद करता हूँ पहले, तो ये एसी बहुत शोर करता है। तो भाई हम घर पे आ गए हैं, तो ये काटा पीटी कर दिया भाई। तो ये थी भाई इसकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।